तो आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। और ये जो वीडियो है ये कमेंट के ऊपर है, ठीक है। और जितने भी आपने मुझे कमेंट किए हैं ईयरबड्स को या ईयरबड्स को लेकर के या पॉड को लेकर के या ब्लूटूथ नेकबैंड को लेकर के, उन सभी चीज़ों और सभी कमेंटों का मैं इस वीडियो में रिप्लाई दे रहा हूँ, ठीक है। और अगर आपने भी कमेंट किया है तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे भाई ने एक कमेंट किया था कि मान लीजिए मेरा एक पॉड है वो पानी में गिर गया है, यानी वाटर डैमेज है, तो उसे हम कैसे रिपेयर करेंगे। तो देखिए, वाटर डैमेज होने पर हो सकता है कि इसमें जो है मेनली क्या प्रॉब्लम आती है वाटर डैमेज पे। तो ये जो आईसी आप देख रहे हैं, ये वाली आईसी बहुत जल्दी ख़राब हो सकती है वाटर डैमेज के कारण। पर आप इसे बचा सकते हो कैसे कि जब भी अगर पॉड आपका पानी में गिर गया है या फिर वाटर डैमेज आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए, तो सबसे पहले आपको इसे हॉट एयर मारकर देखना है, ठीक है। यानी एसएमडी मशीन है, अगर आपके पास एसएमडी रिवर्क स्टेशन है तो उससे गर्म हवा मारकर इसे पहले पूरी तरीके से सुखा लेना है, उसके बाद ही इसे चालू करना है। बशर्ते ऐसा तो होता नहीं है, हर किसी के पास वैसा अवेलेबल नहीं होता है। जैसे कि इस वाले पॉड में देखिए, तो ये वाला पॉड है, ये पॉड ऑन है, ठीक है, ये चालू कंडीशन में है। और पर इसका प्रॉब्लम क्या है कि ये जो इसका एक एलईडी है ये परमानेंटली ग्लो होता रहता है। चार्जिंग एलईडी में ये रेड ग्लो होता है और ऐसे ही ये परमानेंट चलता रहता है। पर इसे डायरेक्ट चलना नहीं चाहिए। जब इस पर हॉल सेंसर पे, ये जो हॉल सेंसर आप देख रहे हैं, इस हॉल सेंसर पे मैग्नेट जब लगना चाहिए तो ये स्विच ऑफ होना चाहिए, ठीक है। पर ये बंद नहीं होता है। तो ऐसा क्यों होता है वो भी मैंने उस वीडियो में बता रखा है। और अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देखिए, इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ या फिर कमेंट में पिन कर दूँगा, ठीक है। और जहाँ तक और एक भी प्रॉब्लम आई है और भी कमेंट है कि वन साइड नॉट वर्किंग, यानी पानी में अगर पॉड गिर गया तो उसका एक तरफ का पॉड चलना बंद कर देता है। तो वो कब होता है, जब इसके अंदर, स्पीकर के अंदर पानी जब चला जाता है, ठीक है। इस स्पीकर के अंदर अगर पानी या वाटर आप जो भी कह सकते हैं, जब इसके अंदर एंट्री हो जाती है उसकी, तो जो है ये प्रॉब्लम करता है। ये दूसरा स्पीकर है, तो देखिए। पर जहाँ तक मुझे लगता है वाटर की एंट्री जल्दी हो नहीं सकती, क्योंकि सभी पॉड्स या फिर ईयरबड्स में एक सील लगा होता है रबड़ की, ये रबड़ का सील है। ये सील जो है ये वाटर को एंटर नहीं करने देता है। पर इसमें जो नॉइस कैंसिलेशन और एयर के लिए जो पॉड बने होते हैं ग्रुप्स, इन ग्रुप से वाटर इसके अंदर फिर भी एंटर कर जाता है। पर स्पीकर में कोई दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि इसके साइड में ग्लू तो पहले से घिरा हुआ होता है और साथ ही साथ इसमें वाटरप्रूफ का जो ग्लू है वो सोल्डरिंग पे लगा हुआ रहता है। लेकिन बशर्ते ज़्यादा दिन तक अगर आप इसे छोड़ देते हैं, रिपेयर नहीं करते हैं, तो इसमें जो है वो जंग लगने का वजह से या फिर जो सड़ जाने की वजह से जो कार्बन है वो कार्बन पकड़ लेता है। कार्बन पकड़ने के बाद इसके कनेक्शन कमज़ोर हो जाते हैं। बशर्ते इसमें कोई दिक्कत वैसे होती नहीं है। और जब भी वाटर डैमेज होगा तो सबसे पहली जो मार होगी वो आपको बैटरी को देखने को मिलेगी। या तो बैटरी फूल जाएगी या तो फिर बैटरी डीप डिस्चार्ज ऑटोमेटिकली हो जाएगी, क्योंकि वाटर एक इलेक्ट्रिसिटी का बेस्ट कंडक्टर होता है, ठीक है। भले ही वो नॉर्मल वाटर ही क्यों ना हो, तो ये डीसी पावर है, फिर भी इसे डिस्चार्ज करने में उसे ज़रा सा भी समय नहीं लगेगा, तुरंत इस बैटरी को डिस्चार्ज कर देगा, जिससे आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है कि वन साइड नॉट वर्किंग। दूसरा, आपको ध्यान देना है कि जब भी आप इसे रिपेयर करेंगे, ठीक है, तो इसका ये जो एक सेंसर वाला, ये वाला जो देख रहे हैं, ये सेंसर का पिन है, ठीक है। ये तीनों मिलाइए तो ये सेंसर का ही पिन है जो हमारे हाथ या फिर टच को सेंस करता है। तो इन्हें आपको ज़्यादा छेड़ना नहीं है और इसे ज़्यादा सोल्डरिंग लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जल्दी ख़राब होते ही नहीं है। और इनमें आप सोल्डरिंग कर भी नहीं पाएंगे, क्योंकि इसे सोल्डरिंग करने के लिए माइक्रो आयरन की ज़रूरत पड़ेगी, या फिर आपको क्या कहते हैं, आपको इसके माइक्रो आयरन की ज़रूरत पड़ेगी, या तो फिर
माइक्रोस्कोप की, पर इसमें जो पॉइंट्स बने हुए हैं देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है टच, तो ये टच के लिए है। ये जो DM आप देख रहे हैं ये आपके पॉजिटिव के लिए है, और ये जो ग्राउंड है ये आपके नेगेटिव के लिए है। तो यानी ये एक इंटीग्रेटेड ब्लूटूथ सर्किट है, ठीक है, अलग से। जैसे हम नेकबैंड पे यूज करते हैं वैसे ही ये एक ब्लूटूथ सर्किट है, ये कोई नॉर्मल सर्किट नहीं है, ठीक है। कि ये बस चार्जिंग के लिए इस पॉड की मदद लेता है, बशर्ते इसे ये इंडिपेंडेंटली ये खुद पे ही चल सकता है, ठीक है। इसे बस चार्ज करने के लिए इस पॉड की ज़रूरत पड़ती है, जो इसमें 5 वोल्ट प्लस और 5 वोल्ट माइनस पे ये 3 वोल्ट्स को बूस्ट करता है। तो देखिए आपको दिखाता हूँ, तो इसके ऊपर देखिए एक इंडक्टर लगा हुआ है, DC इंडक्टर है। तो इंडक्टर का नंबर आप देख सकते हैं 2R2, ठीक है, 2R2 इंडक्टर लगा हुआ है, और इसके अंदर ये IC लगी। ये IC जो है वो 3 वोल्ट्स को स्विच करके इस PF के थ्रू इस इंडक्टर से कंडक्टिव बोल रहा हूँ, सॉरी, ये IC है, ये स्विच करता है और इस वोल्टेज को 3 वोल्ट से बढ़ाकर 5 वोल्ट पे स्विच करता है, ठीक है। और स्विच करने के बाद ये डिस्ट्रीब्यूट करता है इन दोनों पिन्स पे, जो दोनों पिन्स इसके अंदर लगे होते हैं, जो होता है बैटरी प्लस और बैटरी माइनस को 3 वोल्ट से कन्वर्ट करके +5 वोल्ट और -5 वोल्ट पे कनेक्ट कर देता है, ठीक है। ये इसका मेन काम यही होता है, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं होती। अगर आपके पास ये टाइप C वाला है तो टाइप C वाला को जो ये सीधा होता है, ये कनेक्टर जो है ये सीधा होता है, तो इसे रिपेयर करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है, पर इसे प्रॉब्लम नहीं है। सोल्डरिंग आयरन को आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप इसके कनेक्टर को निकाल रहे हो और आपको आसानी से निकालना है, तो ये जो सोल्डरिंग आयरन देख रहे हैं, तो वो आपको टिप जो है वो बारीक वाली टिप लगानी पड़ेगी, ठीक है। बारीक वाली टिप लगाने से होगा ये कि आप इसके जो कनेक्टर है उसे आसानी से उतार सकेंगे। तो कुछ करना नहीं है, आयरन को फुल हीट पे रखकर और कनेक्टर को चिमटे की मदद से पकड़कर, ठीक है, और इसे इस तरीके से एक ही बार में आप इसे उठा सकते हैं, ठीक है। क्योंकि ये सिर्फ एक सिंपली माउंट किया हुआ रहता है, या तो फिर आपके पास हॉट एयर मशीन है तो आप इसमें एयर मारकर इसे उठा सकते हैं। तो ये इसका प्रॉब्लम हुआ, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट वाले कमेंट पे। तो उस वाले कमेंट में ये है कि मान लीजिए ये कनेक्टर जो है ये टाइप C वाला है। अब हमें इस कनेक्टर को हटाकर टाइप C को हटाकर, जैसे कि इसमें एक ये रहा, ये PCB आप जैसे देख रहे हैं, तो इसका जो कनेक्टर है साफ़ कर देता हूँ। ये नहीं मिलता है, ढूंढने पर भी मार्केट में आपको ये चार्जिंग कनेक्टर नहीं मिलेगा, यानी ये फीमेल पोर्ट और मेल पोर्ट। तो आप इसे कैसे चार्ज करेंगे? तो सिंपल तरीका है, यहाँ देखिए, इसके सीधे बैक साइड में आपको आ जाना है। यहाँ जो ये 2 पॉइंट्स देख रहे हैं आप, ये तो ग्राउंड के लिए है। ये तो नॉर्मली अगर रिपेयरिंग करते हैं आप तो जानते होंगे ये ग्राउंड के लिए है। और इसके बीच में एक पिन निकला हुआ है, ध्यान से देखिए, इसके कनेक्टर के बीच में से एक पिन यहाँ से निकला हुआ है, ये आपका पॉजिटिव के लिए है, और ये जो है ये सीधा यहाँ से जा रहा है 5 वोल्ट DC के लिए, ठीक है। 5 वोल्ट DC बोल रहा हूँ। यहाँ से ये पॉइंट निकल कर जाता है यहाँ पे, इस वाले पिन पे 5 वोल्ट DC इन। यानी इसमें कंपनी ने जो इसका मैन्युफैक्चरिंग है उसने भी ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इसमें कनेक्टर्स दिए हैं। अगर आप इसे हटाकर दूसरा चार्जिंग कनेक्टर टाइप C वाला लगाना चाहते हैं तो यहाँ आपको 5 वोल्ट मिल गया, यहाँ आपको ग्राउंड मिल गया, और 5 वोल्ट देख सकते हैं यहाँ से उठकर सीधा, तो इसमें 5 वोल्ट प्लस और 5 वोल्ट माइनस के लिए कनेक्टर्स कंपनी ने दे रखे हैं, ठीक है। तो आप इसे रिप्लेस कर सकते हैं और बना सकते हैं, ठीक है। और इसमें भी सेम वही सर्किट है, स्विचिंग सर्किट है। 5 वोल्ट ये 3 वोल्ट्स को 5 वोल्ट्स पे कन्वर्ट करता है, और इसकी जो सेकेंडरी 5 वोल्ट है और ये ग्राउंड है, प्लस 5 वोल्ट है और ये ग्राउंड है, ठीक है। ये हुआ इसका प्रॉब्लम सॉल्व। दूसरा है चार्जिंग, बूस्ट चार्जिंग को रिलेटेड मैंने बहुत से वीडियो शूट कर रखे हैं, और अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो पिन कमेंट में मैं आपको या डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिंक दूंगा, ठीक है, उसे आप जाकर देख लीजिए। तो ये जो है ये दूसरा पॉड है। आप में से कोई इसका भी अगर इस मॉडल के कोई भी PCB है तो सभी का प्रॉब्लम देख लीजिए, सॉल्व हो सकता है। अगर आप ध्यान से देखते हैं तो हो सकता है
कोई पीसीबी आपके काम की हो और आपको वही हो सकता है रिपेयरिंग करने को आ सकता है। ठीक है, तो देखिए इसमें भी वही सेम सिस्टम है, पर इसमें जो है ये दूसरा सिस्टम है। हर किसी में पॉड में नीचे से चार्जिंग की ऑप्शन रहती है। देखिए नीचे से चार्जिंग का ऑप्शन है और इसमें साइड से ऑप्शन है। तो ये कौन सा चार्जिंग के लिए है, तो ये इस वाले पॉड का चार्जिंग के लिए है। देखिए इधर से साइड से पिन लगे हुए ना 2 पिन, तो वही 2 पिन के लिए ये है। ठीक है, और ये इसी का है, यहीं पे ये इस तरीके से माउंट होता है। ओके, तो नेक्स्ट आते हैं इस वाले पीसीबी पे। तो इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें 2 टाइप सी कनेक्टर्स हैं, एक ये वाला एक ये वाला। पर घबराने की ज़रूरत नहीं है अगर आपके पास ये पीसीबी है तो, क्योंकि ये दोनों पैरेलल ही है। इसमें दीजिए या फिर इसमें पावर, दोनों सेम ही काम करते हैं। बशर्ते आप अगर चाहें तो मान लीजिए इस टाइप सी वाले पोर्ट से आप दूसरे वाले पोर्ट को टाइप सी से कनेक्ट करके इसे चार्ज कर सकते हैं इसकी पावर से। ठीक है, और इसमें भी सेम वही सर्किट है। देखिए ये आईसी है जो इसमें ये एलईडी इंडिकेटर्स को ग्लो करती है, इसीलिए इसमें आईसी थोड़ा सा बड़ा हुआ दिया हुआ है। और यहाँ पे आपका स्विचिंग ट्रांजिस्टर है और यहाँ पे आपका इंडक्टर है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं बैटरी के ऊपर। तो आपको कौन सी बैटरी परचेज़ करनी चाहिए और कौन सी बैटरी परचेज़ नहीं करनी चाहिए, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, उसे भी जाकर ज़रूर देखिएगा। तो ये बैटरी सही है पर ये बैकअप नहीं दे रही है, यहाँ फूली हुई है ना कुछ और, इसमें और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी ये बैकअप नहीं दे रही है। तो आखिर इसका प्रॉब्लम क्या हो सकता है, इसके ऊपर भी मैं एक डेडिकेटेड वीडियो ज़रूर शूट करूँगा और आपको बताऊँगा। और नेक्स्ट आते हैं इस वाले टॉपिक पे कि हो सकता है कभी आप लगाते हो इस तरीके से पिन को, पॉड को, तो ये इसके अंदर आराम से बैठ गया। ठीक है, और कभी कभी होता ये है कि इसके बैक साइड में जो ये मैग्नेट लगा हुआ होता है, यहाँ मैग्नेट है, ध्यान दीजिए, ये एक न्यूडेनियम मैग्नेट लगा हुआ है इसमें, यहाँ पर भी एक न्यूडेनियम मैग्नेट है। तो वो पॉड को पिन के साथ पकड़ कर रखता है। अगर ये छूट जाए पानी में जाने के बाद, वाटर डैमेज होने के बाद निकल जाए, तो ये पॉड है वो ढीला रह जाता है इससे, तो चार्जिंग ये नहीं होगा, और चार्ज नहीं होगा तो ये डीप रिचार्ज होने की फिर समस्या आ सकती है। ये भी एक प्रॉब्लम है। पर स्पीकर में जो वाटर जाने का जो प्रॉब्लम है वो नहीं होगा। अगर वो लोकल मेड होगा या कम कीमत की पॉड होगी तभी उसके अंदर पानी जाएगा, जैसे इसके अंदर जा सकता है। ठीक है, बशर्ते अगर अच्छी क्वालिटी का अगर स्पीकर है तो पानी जाने की कोई भी संभावना नहीं बनती है। ठीक है, तो अगर आपको फिर भी कुछ समझ में ना आया हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं फिर से एक रिप्लाई में कोई ना कोई वीडियो आपके लिए शूट करूँगा। तो भाई जितने लोगों ने भी मुझे कमेंट किया है तो सॉरी फॉर द डिले, मैंने आपको रिप्लाई देने में थोड़ा सा देर किया है, पर क्या करूँ, थोड़ा सा प्रॉब्लम था जिसकी वजह से मैं शूट नहीं कर पा रहा था। पर अब से वीडियो लगातार आएगी और आप मुझे ऐसे ही कमेंट करते रहिए और सवालों के जवाब मैं आपको दूंगा, चाहे किसी भी परिस्थिति में मैं आप क्यों ना हूँ, पर आपको ज़रूर जवाब दूंगा। ठीक है, तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।